जयपुर के जमारामगढ़ बांध में ड्रोन और एआई तकनीकों द्वारा बारिश की तैयारी शुरू हो चुकी है। आप इस प्रकार देख सकते हैं, यहाँ पे मिट्टी उठाई जा रही है और ये पहले का वीडियो है जब बारिश नहीं हुई थी और ये अब का वीडियो है बारिश होने के बाद में। कुछ इस प्रकार का नज़ारा यहाँ पे बारिश होने के बाद में देखने को मिल रहा है अपने को। ये जयपुर का जमारामगढ़ बांध एक टाइम पे जयपुर के वासियों की प्यास बुझाता था, वो खाली पड़ा था, लेकिन अभी इसको भरने की तैयारी स्टार्ट हो चुकी है। धीरे धीरे ये